नमस्कार दोस्तों, बेस्ट सिटी इन इंडिया एंड गवर्नमेंट जॉब्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले दोस्तों, क्योंकि भविष्य में डिफेंस जॉब्स और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहे दोस्तों मैं आज आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूँ। आज का अपना टॉपिक है असम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली 2022, जिसके दोस्तों 6 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। अब बहुत से कैंडिडेट है जो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे थे, मुझे कॉल भी किया है। जो न्यू कैंडिडेट है, जो पिछली भर्ती देखी है, उन्होंने तो एक भी कॉल नहीं किया है। जो न्यू कैंडिडेट है जो इस बार फॉर्म भर रहे हैं, उन्होंने मुझे कॉल किया कि सर असम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन में जो हवलदार क्लर्क के फॉर्म भरे जा रहे हैं सर, उसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है जो ऑनलाइन स्कैनिंग हो रहा है। तो सर हम ऑनलाइन एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है जो कैसे बनाएं? क्या सर हम जो ऑनलाइन बनता है तो क्या वो चल जाता है या नहीं चलता है? तो दोस्तों मैं इसकी सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर दूंगा, क्योंकि मैंने स्वयं ने पिछली बार देखी थी, तो मैंने स्वयं ने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कहाँ से बनाया है और आपको स्वयं को एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कैसे बनाना है और कैसे स्कैनिंग करना है दोस्तों मैं इसकी सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर देने जा रहा हूँ। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और बीच में स्किप ना करें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, तो बने रहिए आप अंत तक हमारे साथ में। दोस्तों जैसा कि सबसे पहले आप फॉर्म भर रहे हो तो यहाँ पर है जो आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि मैं मेरा स्वयं का स्टेट सेलेक्ट है जो कर लेता हूँ, और उसके बाद आगे चलते हैं। मैं आपको पूरा प्रूफ के साथ बताऊंगा। जैसे मैं राजस्थान से हूँ तो मैंने मेरा स्टेट है जो सिलेक्ट कर लिया दोस्तों। उसके बाद मैं किससे फॉर्म भरना चाहता हूँ, जैसे आप हवलदार क्लर्क से फॉर्म भरना चाहते हैं तो ये हवलदार क्लर्क से भर लिया, क्योंकि जो सीट होती है जिस कैटेगरी की, अगर जनरल से भरना चाहता हूँ मैं, जनरल की ओबीसी की है तो ओबीसी पे क्लिक कर लेता हूँ, या एससी की है तो एससी पे क्लिक कर लो आप लोग। ठीक है, जैसे मैं जनरल से हूँ तो जनरल से क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। तो इन यहाँ पर आया देखो 12th एंड टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड इन इंग्लिश एंड 30 वर्ड पर मिनट इन हिंदी, दोनों में से एक होना चाहिए। 12th पास होना चाहिए और टाइपिंग का आपके पास है जो होना चाहिए। तो दोस्तों जैसे ही मैं इसको एग्री करता हूँ तो यहाँ लिखा हुआ था हैव यू सिलेक्टेड करेक्ट ट्रेड यूर अप्लाइंग, तो ठीक है, हाँ मैंने ये सही है जो ट्रेड अप्लाइड किया है दोस्तों। अब आगे चलते हैं। यहाँ आपका नाम है जो सारा कुछ लिखना होता है आपको। जैसे ही नीचे आता है नेम ऑफ द ट्रेड कोर्स, और उसके भी नीचे आता है जैसे सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट साइज फॉर द डॉक्यूमेंट अपलोड इन द बिटवीन 50 से 80 KB के बीच में फाइल होनी चाहिए, जो टाइपिंग का होना चाहिए और सर्टिफिकेट आपका। और वो सर्टिफिकेट होना चाहिए टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश एंड 30 वर्ड पर मिनट हिंदी का। यहाँ से आपको है जो टाइपिंग का सर्टिफिकेट है जो अपलोड करना होता है दोस्तों। तो अब दोस्तों बहुत से कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर हम ये टाइपिंग सर्टिफिकेट है जो कहाँ से बनाए और कैसे बनाए। तो दोस्तों मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ आपको घर पर ही अपना टाइपिंग सर्टिफिकेट कैसे बनाना है और प्रूफ के साथ खुद प्रैक्टिस करके बना सकते हो दोस्तों। मैंने स्वयं ने, मेरी एक भी टाइपिंग टेस्ट की स्पीड थी जो मैंने स्टार्ट किया था उसी टाइम मेरी टाइपिंग की स्पीड थी 25 दोस्तों, और आज मेरी टाइपिंग की स्पीड है, मैं तो कभी कभार ही ट्राई करता हूँ दोस्तों, क्योंकि मैं रेगुलर कंटिन्यू टाइपिंग करता नहीं होता। तो भी आज की मेरी स्पीड है 40 45 की स्पीड रहती है दोस्तों। तो दोस्तों मैं स्वयं, मैं जो एक ऑनलाइन फ्रीलांसर साइट है वहाँ से आप लोग हैं जो टाइपिंग सर्टिफिकेट वो अपलोड करवाती है दोस्तों। जिस दिन आप वो टाइपिंग टेस्ट देते हो उसी दिन की आपकी डेट में ही जो आपको है पूरा पूरा प्रूफ के साथ है जो आपको टाइपिंग सर्टिफिकेट इश्यू करती है। फिर बाद में वो प्रिंट आउट करके आप लोग हैं जो यहाँ स्कैनिंग कर सकते हो, या प्रिंट आउट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप उसको भी मतलब जेपीजी में कन्वर्ट करके 50 से 80 KB के बीच में तो आप वो फाइल भी यहाँ अपलोड कर सकते हो दोस्तों। जब आपको ज़रूरत होती है तो आप उसका प्रिंट आउट करवा के उस ऊपर लेमिनेशन करवा के आप इसका जो आसाम राइफल में जाते हो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समय पेश कर सकते हो। मैंने वही टाइपिंग सर्टिफिकेट पेश किया था, उसमें मेरी टाइपिंग स्पीड आई थी 54 वर्ड पर मिनट की दोस्तों, और एक्यूरेसी आई थी मेरी 99 की दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको कि आपको कैसे है जो टाइपिंग सर्टिफिकेट बनाना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले अपना खुद का या तो मोबाइल फ़ोन हो या आपके पास पीसी लैपटॉप हो कंप्यूटर हो, चाहे किसी भी ब्राउज़र में आप हैं, जो सबसे पहले आप अपनी जो मैं बताता हूँ यहाँ पर लिख देना है typing.com TIPING.com। तो दोस्तों ये लिखने के बाद आपको ब्राउज़र में सर्चिंग मारना है दोस्तों। जैसे ही आप ब्राउज़र में सर्च करोगे तो आपके साथ एक न्यू विंडो खुल के आएगा दोस्तों। जैसे ही ये आपके साथ में सामने न्यू विंडो खुल के आता है तो दोस्तों आपको है ना इसको पहले है ना, अगर आप फ़ोन से कर रहे हो तो आपको है ना 3 डॉट पे क्लिक करके आपको इसको डेस्कटॉप मोड में कर लेना है दोस्तों, क्योंकि हर एक कैंडिडेट के पास क्या है कि कंप्यूटर नहीं होता, नहीं लैपटॉप होता है। तो मैं आपको है ना आपके उदाहरण के तौर पर मैं मोबाइल फ़ोन पे आपको समझा रहा हूँ दोस्तों।
तो दोस्तों फिर बाद में आपको ये जो स्टूडेंट लॉगिन होता है वहाँ पर क्लिक कर लेना है। और अगर किसी भी कैंडिडेट के, जैसे मैं तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ तो आप मेरे खुद के रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो अगर किसी के रजिस्ट्रेशन नहीं है तो यहाँ आपकी एक जीमेल आईडी होनी चाहिए, फिर बाद में आपको पासपोर्ट देना है नीचे, और फिर आप साइन अप भी कर सकते हो। साइन अप करते वक्त आपको साइन अप नाउ पे क्लिक करना है, और फिर बाद में नीचे हो तो आप टीचर साइन अप नाउ पे नहीं करना है, आपको स्टूडेंट साइन अप नाउ पे करना है। और फिर बाद में आप अपना जीमेल आईडी डाल के, अपना पासवर्ड डाल के फिर बाद में साइन अप कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों मैं सीधा यहाँ से स्टूडेंट लॉगिन कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों जैसे ही मैं स्टूडेंट लॉगिन पर करते ही मेरा यहाँ पर यूजर आईडी, यूजर नेम और ईमेल मांगने लग गया। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ मेरी खुद की यूजर नेम और ईमेल। जैसा कि आप सभी देख रहे हो दोस्तों, एक न्यू विंडो ओपन होकर खुलकर आ चुकी है आपके सामने। तो दोस्तों जैसे ही आप इसी विंडो पे आते हो तो आपको सारा कुछ देखने को मिलेगा। जैसे मेरी एवरेज टाइपिंग स्पीड है जो 25 वर्ड पर मिनट आई थी, जो मैं शुरू में किया था दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं अभी रेगुलरली इसी सॉफ्टवेयर पे मैं है जो टाइपिंग नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, और मेरी एवरेज स्पीड, एवरेज एक्यूरेसी 94 आई है दोस्तों। और मैंने इसमें 37 घंटे टाइपिंग किया दोस्तों, 37 घंटे 17 मिनट तक मैंने इसमें है जो टाइपिंग किया दोस्तों, ठीक है। अब बहुत से कैंडिडेट कह रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बता दूं, अगर किसी भी भाई को अगर पहली बार टाइपिंग कर रहे हो तो आप लोग इस पे इंट्रोडक्शन है, ये पूरे टॉपिक आप स्टार्ट टॉपिक वाइज पढ़ते रहिए दोस्तों, क्योंकि आपको है ना जो सारा कुछ समझ में आ जाएगा आपको टाइपिंग कैसे करना है। यहाँ पर टाइपिंग सिखाया भी जाता है और सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। तो दोस्तों आप सीधा, अगर कोई भी मेरे कैंडिडेट है जो अगर ये पढ़ना चाहे तो पढ़ ले, नहीं तो अगर डायरेक्ट तैयारी करना चाहता है तो ये लेसन पे अगर आप पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। गेम पे गेमिंग भी खेल सकते हैं, टाइपिंग से रिलेटेड गेम भी देती है आपको ये कंपनी। और उसके बाद अगर आप टाइपिंग टेस्ट पे आते हो तो डायरेक्ट यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही दोस्तों मैंने ये टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक किया तो दोस्तों नीचे चल के आपका एक विंडो आ जाता है दोस्तों। ये मेरे पूरे टाइपिंग टेस्ट है, मैंने कब से स्टार्ट किया था दोस्तों, तो मैंने इसी पे 14 वर्ड पर मिनट से है जो स्टार्ट किया था 19 अगस्त 2021 से, क्योंकि दोस्तों उसी टाइम ये अगस्त में ये रिक्रूटमेंट निकल कर आई थी आसाम राइफल टेक्निकल ट्रेडमैन की। और धीरे धीरे दोस्तों देख रहे आप लोग मेरे आगे चल के 13 वर्ड पर मिनट, कभी 20 वर्ड पर मिनट, धीरे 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 21 हुआ, फिर बाद में दोस्तों 24, 23, पता नहीं जाने बहुत सारी मतलब है ना मेरा ये स्पीड बढ़ा घटा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी जो मैं आपके सामने है जो आपको दिखा रहा हूं, तो दोस्तों कई के फ़ोन में है जो अगर फ़ोन में डेस्कटॉप मोड में ये नहीं चलता है तो आप एक पेज का, 1 मिनट का भी टेस्ट दे सकते हैं, 3 मिनट का भी दे सकते हैं, 5 मिनट का भी दे सकते हैं, और 1 पेज का भी दे सकते हैं। तो दोस्तों मैं रियली आपको 1 पेज का है जो टेस्ट है जो आपके सामने लाइव दिखाऊंगा दोस्तों, कैसे आपको टाइपिंग करनी है, क्या स्पीड आती है, और कैसे आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। तो दोस्तों बने रहिए आप हमारे साथ में। तो दोस्तों वीडियो बड़ा हो सकता है तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बीच में स्किप करने से आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करता हूँ मैं।
यानी कि दोस्तों मैंने एक पेज का टाइपिंग टेस्ट है जो कंप्लीट कर लिया दोस्तों, और यहाँ मेरे टाइपिंग स्पीड है जो एक पेज को क्लियर करने में मेरे को 5 मिनट और 57 सेकंड का टाइम लगा था दोस्तों, और 40 वर्ड पर मिनट और 95% मेरी है जो एक्यूरेसी निकली है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप ये पूरा टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट करने के बाद में, क्योंकि दोस्तों मैंने बहुत लंबे समय बाद टाइपिंग किया तो भी मेरी है जो 40 की स्पीड आई है दोस्तों, यानी आपके वहाँ 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांग रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर नीचे देखिए आपका लिखा हुआ आता है प्रिंट सर्टिफिकेट और टैग अगेन, यानी टैग अगेन पे आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ से सीधा है जो आप और न्यू टाइपिंग टेस्ट पे चले जाओगे, जहाँ पर आपको अगर कोई भी न्यू टाइपिंग टेस्ट और देना चाहता है जो तैयारी करने वाला कैंडिडेट होता है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आप प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पर आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में एक आपके पास है जो आपका टाइपिंग का सर्टिफिकेट है जो ओपन हो जाएगा दोस्तों। जैसे ही डाउनलोड हुआ आप देखिए ऑन स्क्रीन के ऊपर, ये जैसे ही डाउनलोड हुआ और ये आप देख लीजिए ये मेरा टाइपिंग का सर्टिफिकेट है जो ऑन स्क्रीन पर आपके सामने लाइव प्रूफ मैंने देखिए दोस्तों। ये मेरा नाम है रामस्वरूप बिश्नोई, एक पेज टाइपिंग टेस्ट मैंने क्लियर किया दोस्तों, 40 वर्ड पर मिनट मेरी टाइपिंग स्पीड आई, 95% एक्यूरेसी आई, और 7 जून 2022 को ये मैंने टाइपिंग टेस्ट किया। आप इसके टाइपिंग सर्टिफिकेट को चेक भी कर सकते हो, ये फर्जी नहीं है दोस्तों। यहाँ पर स्टूडेंट वेरीफाइड नंबर भी दे रखा है दोस्तों, जैसा कि मेरा स्टूडेंट वेरीफाइड नंबर आप ऑन स्क्रीन पे लाइव देख रहे हो दोस्तों। इसी साइट पे जाना है आपको और स्टूडेंट वेरीफाई पे ऊपर मैंने आपको बता दूंगा वेरीफाई कहाँ पर, वहाँ पर जाकर के ये नंबर डालोगे हैज 2043690014 स्पेस बार 1202585554। ये अब मेरा स्टूडेंट वेरीफाइड नंबर है दोस्तों। ये बिल्कुल भी फर्जी सर्टिफिकेट नहीं है, ये एक फ्रीलांसर साइट है, इंडिया की मेड इन इंडिया की साइट है दोस्तों, और यूएसए की, दोनों की कॉमन साइट है दोस्तों। और यहाँ से जाकर के आप लोग हैं जो अपना टाइपिंग सर्टिफिकेट बना सकते हो। और जैसे ही आप अपना टाइपिंग सर्टिफिकेट बना सकते हो तो दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पर आपके बहुत सारे फ्रीलांसर ऐप भी आते हैं, वहाँ से जाकर के आप अपने जो इस पीडीएफ फाइल को जेपीजी में कन्वर्ट करके 50 से 80 के बीच में, और फिर बाद में आप लोग हैं जो वहाँ पर अप्लाई करके आप अपना फॉर्म भर सकते हो हवलदार क्लर्क से दोस्तों। और अगर मेरे जितने भी भाई है जो अगर डेली तैयारी करना चाहते हैं और उनके पास अगर ये सर्टिफिकेट नहीं है, और सर्टिफिकेट डेली मिलेगा आपको, अगर डेली हर एक का चाहिए, आप कभी भी बैक डेट पे भी ये सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। ऐसा नहीं है कि हाथों हाथ ही करना है आपको, आप कभी से कहीं से भी लाइफ टाइम के लिए आपकी आईडी है और लाइफ टाइम आपके फ्री है, कोई पैसा नहीं लगता, यहाँ पर 0 रुपये पैसा है। अगर कोई भी कैंडिडेट अगर पैसा दे के टाइपिंग सर्टिफिकेट बनाता है तो बहुत ही गलत बात है दोस्तों। आप स्वयं अपना खुद टाइपिंग करके मोबाइल फ़ोन से भी ये बना सकते हो दोस्तों। अगर अब बहुत से कैंडिडेट कहते हैं कि सर हम घर पे टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करें, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज के लिए हर एक इंसान के पास मोबाइल फ़ोन है। तो दोस्तों मोबाइल फ़ोन है आपके पास, तो अगर एक वायरलेस कीबोर्ड सिस्टम आता है जो बाजार में मिलता है 800-900 रुपये का आ जाएगा दोस्तों, और आप है जो वायरलेस कीबोर्ड ला करके, जो वायरलेस सिस्टम होता है जो पेन ड्राइव की तरह होता है, जो चार्जिंग वाला सॉकेट होता है, वहाँ पर आपको वो लगा देना है। और दोस्तों कीबोर्ड सेल आते हैं और वायरलेस, मतलब अगर वो आप चार्ज केबल वाली कीबोर्ड लेकर आओगे तो दोस्तों आपको फ़ोन रिचार्ज होने में समस्या ज़्यादा रहेगी दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर जैसे मेरे पास तो लैपटॉप भी है तो मैं लैपटॉप से पिक करता हूं, क्योंकि मैं तो आपको समझाने के लिए फ़ोन पे बना रहा हूं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर सारे कैंडिडेट के पास लैपटॉप नहीं होता तो इसी कारण उनको समझने में आसानी आती है दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी है जो अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। कैसा लगा ये मेरे वीडियो तो आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर करके बताना दोस्तों। और दोस्तों अगर कोई भी आपको इसी प्रॉब्लम से रिलेटेड अगर कोई भी समस्या है आपको आसाम राइफल टेक्निकल ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली से रिलेटेड, तो दोस्तों मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, मैं नेक्स्ट स्टेज में आपको वीडियो बना के समझा दूंगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के साथ, तब तक के लिए मैं मांगता हूँ आपसे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, राम राम दोस्तों।